हेलो एवरीबॉडी। आज मैं आपके लिए एक बहुत प्यारी सी कविता लेकर आई हूँ। बहुत छोटी सी कविता है जो कि हमारी उस समय के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल है जब हम स्ट्रगल कर रहे होते हैं और हम कुछ मंजिल हासिल करना चाहते हैं। तो कविता कुछ इस प्रकार है। वो चिल्लाते रह गए पीछे, वो चिल्लाते रह गए पीछे, पर मैं आगे बढ़ गई। उनकी आवाज़ धुंधली हो गई और मेरी मंजिल साफ दिख गई।